वालेकुम प्यारे भाई। ये 3.5 मंथ की गब्बन है, 3.5 या 4 मंथ की। माशाल्लाह चेक करें कितनी खूबसूरत है। लंबाई चेक करें, लापर चेक करें, सिंगटी चेक करें और वाइट आइज में है माशाल्लाह। आपको इसका हवाना भी चेक करते हैं, ये चेक कर लें, ये खुद चेक कर लें माशाल्लाह। हवाना भी इसका चेक कर लें माशाल्लाह, ये चेक करें माशाल्लाह। ये 2 दांत है, ये भी चेक कर लें, ये चेक कर लें, 2 दांत है अभी तक, ये छठे नहीं तोड़ देता मारे माशाल्लाह। चेक करें कितनी खूबसूरत है, ये चेक करें फुल एक्टिव है भाईजान। ये चेक कर लें आप खुद, ये चेक करते जाए आप, कितनी प्यारी है माशाल्लाह। वाइट आइज में माशाल्लाह। जिस भाई को चाहिए वो रब्ता कर सकते हैं। माशाल्लाह भाईजान, ये चेक कर लें लाल डबियाँ, चेक करें कितनी खूबसूरत है माशाल्लाह। दोनों 2 दांत में माशाल्लाह, बड़ी प्यारी हैं और खूबसूरत हैं। माशाल्लाह कितनी खूबसूरत है दोनों, बहुत ही प्यारी हैं और ज़बरदस्त हैं, अच्छी चीज़ें हैं। चेक करें भाईजान माशाल्लाह, दोनों बहनें हैं वाइट आइज में और अमृतसरी नागी डब्बी। ये भाइयों की बहुत फरमाइश है कि लाल डब्बी बकरी नहीं किसी से मिलती माशाल्लाह। ये चेक करें कितनी खूबसूरत है दोस्तों, अच्छी चीज़ें और हाई क्वालिटी वाली माशाल्लाह, बहुत प्यारी। चेक कर लो भाईजान माशाल्लाह, अली खीरियां मुँह चल दोनों, कितनियां सोहनियां माशाल्लाह। जिस तरह तू कहना है ना उस नाल भी अल्लाह दे गुण चंगी हैं। चेक कर दोनों खीरियां और वाइट आइज में बढ़िया खूबसूरत हैं। चेक करो ना माशाल्लाह। पीछा साहब मारे, पीछा मारे साहब, चेक करो। हाँ नहीं मारो ना, मारे सर मारे। चेक करें भाई कितनी खूबसूरत है। हाली खीरिया मुँह ये हूँ ही अज ही नवी आई हैं, तकरीबन 5-10 मिनट हो गए मैं ला के आया। चेक करो जी माशाल्लाह, ये दोनों चेक कर लें।